हम दोनों उनको देख के नू लगे कि कोई इतना गवार कैसे हो सके। नीचे बैठ। हाँ खटका, तू खड़ा हो। कल कुछ याद करने को दिया, याद करके आया? हाँ मैडम जी, वो सब याद है। चल तो नू बता, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? मैडम जी एक बात बताओ, मौसू लड़ाई झगड़े की बात मत करे करो। मेरे घर के अंदर क्लियर मैंने कर रखी, कहीं लड़ाई दंगा में पढ़ने की जरूरत ना हो। यही मार मैं ट्यूशन से घर जाऊं, घर से ट्यूशन आऊं, और ऐसी बात तुम करती रहोगी तो मैं कल से ट्यूशन और ना आऊंगा। फिर तू एहसान किसे दिखा रहा है? तेरी पिछले 6 महीना की फीस भी जमाना है, मत आइयो। कोई जरूरत ना है तेरे जैसे स्टूडेंट की। मैडम जी बहुत देर होगी पढ़ते पढ़ते, एक काम करो चाय वाय बनवा